दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज आप लोग को एक बहुत छोटा सा और बहुत अच्छा टिप दे रही हूँ। अगर आपके घर पे छोटा बच्चा है और उसे बार बार सर्दी खांसी लगती है तो आपके किचन में होगा जायफल। ये वीडियो मैंने कई बार बनाया है, पर जो लोग मेरे साथ नए जुड़े हैं ये उनके लिए है। आपको दूध में जायफल को अच्छे से घस लेना है, चकले वगैरह पे अच्छे से उसे घस लीजिए। उसका पेस्ट आप लेके रात के टाइम जब आपका बच्चा सो जाता है तो उसके आईब्रोज पे, उसके नेल्स पे, पैरों के नेल्स पे और पैरों के तलवे पे थोड़ा सा मसाज करके उसे सुला दें। इससे आपके बच्चे को नींद बहुत अच्छी आएगी और उसके छाती पे जो कफ वगैरह जमा है, सुबह उसका जब पेट साफ होगा तो पूरा कफ जो है अच्छे से निकल जाएगा। ये छोटा सा नुस्खा है दोस्तों, लेकिन बहुत कारगर का है। जो छोटे बच्चों की माएँ हैं, प्लीज इस तरह के छोटे छोटे टिप्स को शेयर कीजिए जरूर आगे, क्योंकि आपके साथ साथ और किसी का भी भला होना चाहिए। और आप सब भी सेफ जरूर रखें, क्योंकि इस तरह का टिप जल्दी आपको कोई नहीं बताएगा।